ओवरऑल जो क्रॉप्स का अभी तक का हमारा सैटेलाइट इमेजरी और बाकी हमारी स्टेटिस्टिक्स हैं, तकरीबन 18.5 लाख एकड़ हमारा वो इस वक्त तक एग्रीकल्चरल लैंड क्रॉप्स वो इनडेट हो चुकी हैं, जिसमें मेजर क्रॉप्स राइस को बहुत बड़ा धचका लगा। तकरीबन 8.5 लाख एकड़ हमारा राइस वो इस वक्त पूरी तरह से पानी से डूबने की वजह से पैदावार उसकी खराब हुई। इसी तरह मेज़, कुछ शुगर केन का हिस्सा और बाकी जो फसलें हैं वो पंजाब में तबाह हुई। ओवरऑल बाय नाउ 61 अनफॉर्चुनेट डेथ्स वो इन सैलाब की तबाहकारियों के बायस पंजाब में हो चुकी हुई हैं।